अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर उज़्मा जावेद होम्योपैथिक क्योर से आपसे मुखातिब हूँ। आज सर्दी के मौसम के हवाले से खुश खांसी के लिए कॉम्बिनेशन लाई हूँ जिसे आप यूज़ करेंगे तो बहुत फ़ायदा होगा। विंटर सीजन में अमूमन लोगों को ठंडी लग जाना, सीने पर बलगम का जमा हो जाना पर बलगम निकलता नहीं है, खांसी का आना शदीद किस्म की जिससे सांस पर भी जोर पड़ता है, मरीज का मुंह खुश्क, हलक खुश्क, पानी की प्यास बहुत ज्यादा लगती है, आंखों में देखें तो हल्की सी नमी और रेडनेस होगी, नाक बंद होगी जिससे पेशेंट को सांस खींचने में तकलीफ होगी, खांसी जिस वक्त ज्यादती से होगी एकदम उल्टी निकल जाएगी जिसमें लुआबदार बलगम निकलेगा। मरीज को इस सिचुएशन में लाइट फीवर भी फील होगा, खाने का बिल्कुल दिल नहीं करेगा, निगला नहीं जाएगा, गले में खराश होगी, यूरिन भी मिकदार में कम आएगा। तो आइए फिर इस कॉम्बिनेशन की मेडिसिन की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले है एकोनाइट 30। ये मेडिसिन अचानक गर्मी से ठंडी जगह पर जाने से, ठंडी हवा लग जाने से ठंड का असर हो जाता है, तो इस कंडीशन में एकोनाइट बहुत अच्छा वर्क करती है। दूसरी मेडिसिन है स्पोंजिया 30। ये मेडिसिन खांसी में बहुत ज्यादा फायदा देती है। ये ड्राई कफ में बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। सांस में सीटी की आवाज आती है, आधी रात में खांसी में इजाफा हो जाता है जिससे मरीज सो नहीं सकता, मरीज की रात बहुत ज्यादा बेचैनी में गुजरती है। तीसरी मेडिसिन है कार्बोविज। कार्बोविज में ठंड लगना, सांस लेने में दिक्कत, बावजूद ठंड के मरीज कहता है पंखा चलाओ, बदन ऊपर से ठंडा और अंदर से गर्मी महसूस होती है। चौथी मेडिसिन है बेलाडोना। नाक, गले और सांस की बारीक नालियों में खुश्की, बार बार थोड़ी खुश्क खांसी आए, सांस घुटे, इन तमाम सिम्टम्स में बेलाडोना बहुत अच्छा वर्क करती है। अब आते हैं इसके डोज की तरफ। सबसे पहले एकोनाइट 30, स्पोंजिया 30, कार्बोविज 30 और बेलाडोना 30 को, इन चारों मेडिसिन को बराबर मिलाकर 5 कतरे दिन में 3 बार इस्तेमाल कराएं। इंशाल्लाह ज़रूर इफाका होगा। आप अपने पेशेंट को दें, इंशाल्लाह क्योर मिलेगी। और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको इस कॉम्बिनेशन का रिज़ल्ट कैसा मिला। आई होप आपको मेरी आज की मेडिसिन पसंद आएगी। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियोस को लाइक कीजिएगा। जज़ाकल्लाह।